नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। राज्य में आरंभ हो जाइए भीषण वर्षा। उपकूल जिला ठारू उत्तर ओडिशार सबुआड़े वर्षा जारी रही। सेपटे पाणीपाग विभाग कही कि आज राति किसी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिल। विशेषकर बालेश्वर समेत 7टी जिले में आज राति प्रबल वर्षार संभावना रही बेले 15 जिला को येलो वार्निंग जारी कर तेज यू जिला मानक घड़घड़ी सह बिजुली नहीं सतर्क करपटे पाणीपाग विभाग आसिथिबा नुआ सूचना अनुसार आसंता 27 तारिख पर्यंत राज्य में यही स्थिति लगी रही पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाएगी। विशेषकर 23 ରୁ 24 तारिख मध्य राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा किंबा भारी वर्षार संभावना करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे कौन रही आज पाणीपाग को नहीं नुआ रिपोर्ट आज राति केउ सब जिला पुणी हाई अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग निश्चय जारी रखु। ता पूर्व आपण अंचल आज स्थिति कौन रही निश्चय कमेंट बॉक्स में जनइबा सह वीडियो भल लगे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन को दबाई रखु। आम प्रतिदिन पाणीपाग जंत ताजा अपडेट नहीं आसिले आपण मैंने सर्वप्रथम देखिपारे। तेज भारतीय पाणीपाग विभाग मिलता नुआ सूचना अनुसार राज्य में पुणी थे मौसुमी सक्रिय होबार लगी और अधिकांश स्थान में वर्षा जारी रही। विशेषकर उपकूल ओडिशा ठारू उत्तर ओडिशार सबुआड़े वर्षा जारी रही बेले आज राति किसी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिल। तेज से सब जिलागुड़िक हूँ मयूरभंज, केउझर, जाजपुर, कटक, ढेंकानाल, केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर, जहाँकि यही 7टी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा आज राति होईपारे बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान कर कलाहांडी, कंधमाल, रायगड़ा, कोरापुट, नवरंगपुर, बालेश्वर, भद्रक, पुरी, खोर्धा सह नयागढ़, गजपति और गंजाम जिला हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी नहीं सतर्क सूचना जारी होती। तेज आसंता काली सकाळ 8:30 सुधा यू जिला मानक प्रबल वर्षा सह किसी स्थान में वज्रपात नहीं सतर्क सूचना जारी होती। आसंता काली राज्यर अधिकांश स्थान में वर्षा सह वज्रपात लगी रही पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाएगी। विशेषकर झारसुगुड़ा, बरगढ़, सुंदरगढ़, देवगढ़ और संबलपुर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिल। यह सब जिला मानक हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी होती। सेपटे गत 24 घंटा मध्य कलाहांडी 50.4 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड होता बेले मयूरभंज में 36.2, केउझर में 32.4, बालेश्वर में 28 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड होती।